जानते हैं कि जब आप छींकते हैं तो आपके जिस्म से निकलने वाली हवा की रफ्तार कितनी हौलनाक होती है। एक इंसानी छींक की रफ्तार 100 मील फी घंटा तक पहुंच सकती है, जो कि किसी हाईवे पर दौड़ती तेज रफ्तार कार के बराबर है। उसके बारे में एक हैरान कुन हकीकत ये भी है नाज़रीन कि एक ही छींक में तकरीबन 1 लाख जरासीम एक बादल की सूरत में आपके मुंह से बाहर निकलते हैं और ये 25 फुट दूर तक फैल सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आपका एक छिम पूरे कमरे में मौजूद लोगों को बीमार करने के लिए काफी है। इसलिए मेडिकल साइंस और इस्लाम दोनों ये सिखाते हैं कि छींकते वक्त अपने मुंह को रुमाल या कोहनी से ढांपना चाहिए ताकि जरासीम का फैलाव रोका जा सके। छींक के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना न सिर्फ एक दुआ है बल्कि इस बात का शुक्र भी है कि आपका नर्वस सिस्टम दोबारा नॉर्मल हो गया है। सेहत के इन सुनहरी उसूलों को अपनाना ही बेहतरीन जिंदगी है। क्या आपको भी छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहने की आदत है? हमें कमेंट्स में बताएं और ऐसी ही दिलचस्प साइंटिफिक फैक्ट्स के लिए हमें सब्सक्राइब करें।